Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back. Her hands are shaking and her palms are sweating as she said. देखिए बाइक हमने ऊपर पार्क कर दिया। यहाँ से हमें बाय वॉक जाना पड़ेगा। बाइक लेके आ जाते हैं यहीं पे। कोई नहीं, लगे रहने दो वहीं पे ही। काफी एडवेंचर हुआ इस रास्ते में। और आज चिल्ड्रन डे भी है। अभी टाइम हो रहा है 11:25। बढ़िया सी चीज दिखाता हूँ, ये देखो। ये नीचे देखो पूरी खाई है। नहीं, अभी हेलीकॉप्टर आएगा इसके लिए। फोटो खींचो तेरी, खड़ा हो बैग पर रख दो वहां पे भाई। हमारा गेट फोटो नहीं खींचू। अभी हमें जाना है वहां ऊपर टॉप पे। खड़ा हो, तो अपने बंद बना ले पहले। Jet planes in the night sky with you, getting high in the sunrise with you, कितने सारे बोलने से हेलो देख ही नहीं रहा, वो बिजी है। ये जा रहे हैं हम टॉप पे एकदम ट्रैकिंग करते हुए। एक बारी यहाँ का व्यू देखो भाई साहब। क्या हो गया? थोड़ा सा रह गया, आ जाओ। जी मैं चलता हूँ ऊपर। देखो भाई साहब लिटरली काफी ऊपर है। अभी दिखाता हूँ हम पहले कहाँ पे थे। होता है अभी इतना प्यारा व्यू है। अच्छी आ गई सबसे। यहाँ एक शॉप मिली। ये देखिए यार, मतलब क्या नज़ारा है। आगे लोग भी ओ
वो सामने देखो, सामने के पहाड़। प्यारा व्यू है। अभी और ऊपर जाना है। अब बोलना 2019 में आया था पेट। मैंने बोला था ना फट जाएगी। क्या बोल रहे थे सर? क्या बोल रहे थे आप? कलेजी बोटो में आग लग गई। हाँ जी सर। क्या खांसी हो रही है? हाँ जी सर। गुर्दे भूल गए। बताओ यार, मैं गुर्दे भूल गए भाई। अभी वापिस चलना है, ऊपर चलना है? ओ भाई साहब, ये एक्चुअली स्कूल में चल रहा है, चिल्ड्रन डे है, तो इस वजह से ये देखिए बस आ ही गए हम ऊपर। ये देखो, अब मैं आपको सामने के पहाड़ दिखाता हूँ। मतलब जिसे कहते हैं ना जन्नत, वो देखो। अमेजिंग गाय, इतनी अच्छी फीलिंग आ रही है, मतलब यहाँ पे बता नहीं सकता। सांस से फुल्ली बैठा, लिटरली एंजॉय। आई एम रियली एंजॉयिंग दिस व्यू। सामने जाके देखिए, सामने के माउंटेन्स कितने मस्त लग रहे हैं। अमेजिंग मैन। साइड में मतलब सन भी आ गया। अभी सुबह से तो इतनी बारिश हो रही थी, बारिश से इतना ठंडा मौसम था। देखो कितना मज़ा आ रहा है। यहाँ देखिए, फाइनली ये लोग आ चुके हैं इतनी देर के बाद। भूषण भाई कहाँ है? हेलमेट वगैरह वहाँ रख दो। मतलब मन नहीं कर रहा है यहाँ से वीडियो ऑफ करने का। इतना सही व्यू है। Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back. Her hands are shaking and her palms are sweating as she says, I don't wanna listen to a word you say. Telling me what I can become, and I've been looking forward to this day. The day I prove you चलो अब चलते हैं यहाँ से। चलो भाई। चला।
तो ये देखो, ये है जॉर्ज एवरेस्ट और ये नाइट का व्यू है। ऑलमोस्ट सब लोग यहाँ से जा चुके हैं। यहाँ पे फोटो सेशन हो रहा है और यहाँ पे टाइमलेस बन रहा है। ये है नीचे मसूरी। चलो अब चलते हैं नीचे, रूम वूम देखेंगे। चलिए अब शुरू करते हैं। अब यहाँ से हमें नीचे जाना है जॉर्ज एवरेस्ट से। ये एमटी के भी जला दिए। चलें सर, नीचे पहुँच के देखते हैं। ये वाले चीज रास्ता बहुत एडवेंचर होने वाला है। सिल्वर रॉक, यहाँ पे हमने बाइक लगा दी है। पीछे का व्यू देखो यार, मतलब यहाँ देखो हमारी बाइकों का सही प्रयोग किया जा रहा है। दिल्ली में कहाँ से पूछ रहे हैं? एक हम इसकी ऑर्डर लियो अपने ब्लॉक में। ये गोना पुंडा सरावती है, लेने का दिन छोड़ दूंगा मैं। यहाँ पे देखिए क्या दोबारा डालो भाई। इसके लिए जोर बहुत है। हाँ बहुत भाई। अब ये पीछे बढ़ गई तुम्हारे। ये भैया के साथ फाइटिंग हो रही है। भाई इसका लग सकता है सिंह, इसमें है ना। यूँ ठीक है। इसके फोटो खींच लो। ये शरारत बहुत करता है। लैब छिक रहा ये, गुस्से में है वो। हाँ, छिक रहा यू। ये गुस्से में है। पहले बहुत खा गया। बोल दे हुआ भाई। मैं ऊपर है क्या, वो वीडियो कॉलिंग कर ले। ओए इधर आ तू, गाड़ी आ रही है। ये भैया के साथ वो इसने वो कर लिया, देखो ये। दोबारा का दिन छोड़ रहा हूँ। दोबारा भैया गाड़ी के अंदर छोड़ रहे हैं। गाड़ी का ये भी आएगा ब्लॉग में। ओए ओए इधर आ जाओ। वाह भाई गजब। फुल मजे आ रहे हैं यहाँ पे तो। अभी हम ले रहे हैं कैब। देखो मेरी कैब
ये वाला बड़ भाई ले लेना शिट। हमारी टीम से ये बंदा जाएगा, हैं? हमारी टीम से ये बंदा जाने वाला है, देख सकते हैं इसको। हाँ है ना, ये दे दो करूँ 100 रुपये दे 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 दो। ये बंदा जा रहा है हमारी टीम से, देखते रहो इसको। ओ भाई थोड़ी मसाज कर दो बंदे की। कच्चा टाइट है ना तेरा, कच्चा तेरा टाइट है ना, तेरा कच्चा टाइट है। जाओ उस्ताद। चुटकी लगा। ओए वो लेके जा वहाँ पे, वो ले जा। कैसा पड़ेगा है? गरम है। अरे रे, ये क्या भाई? ये क्या है? हांडी में और ये मखनी दाल, ये मखनी दाल, बटर आ गई, रोटी आ गई। ठीक है ठीक है। यह है JS प्योर वेजिटेरियन रेस्टोरेंट। हमने पैसे बचाए अपने, हमने 10 रुपए की रोटी थी बिना बटर की, हमने 15 रुपए की बटर वाली थी, हमने 20 रुपए का बटर में आगे पूरी लगा दिया। कम से कम 20 रोटियां तो खाएंगे तो 100 रुपए बच जाएंगे हमारे। और क्या। लो भाई तैयार। चलो भाई अब स्टार्ट करते हैं। गरम गरम खाना है। अब चलते हैं दिल्ली के लिए। तो सब रेडी हो चुके हैं, खा पी लिया अच्छे से ऑलरेडी। रेडी हो चुका है। बारिश हो रही है, बारिश रुकने का टाइम नहीं, रुकने का नाम नहीं ले रही। देखते हैं चलें क्या? चलिए चलते हैं। एक्चुअली हमने फ्लैग्स लिए थे तो हमने सोचा लगा देते हैं, तो काफ़ी सही लग रहे हैं। इस पे क्यों नहीं लगाया? बांध अभिषेक। Ran away, and I know